हेलो फ्रेंड, मैं हूँ आकाश और आप देख रहे हैं मिस्टर आकाश एक्सपेरिमेंट यूट्यूब चैनल को। तो देखिए, मेरे पास आज एक सीलिंग फ़ैन आया हुआ है जो कि पोलर कंपनी का है और बहुत ही जाम घूम रहा है। तो चलिए इस फ़ैन को आज रिपेयर करके देखते हैं। तो सबसे पहले फ़ैन में लगा हुआ है 3 स्क्रू खोल लेते हैं। ज़्यादातर फ़ैनों में 3 ही स्क्रू रहता है। तो देखिए कुछ इस तरीके से 3 स्क्रू खोल लेना है। उसके बाद स्क्रू ड्राइवर की मदद से आप फ़ैन के साइड में कुछ इस तरीके से हल्का हल्का से चोट करके आप फ़ैन को खोल लीजिए। स्क्रू ड्राइवर ज़्यादा अंदर मत घुसाइएगा, उसमें कॉइल में चोट लग सकता है, कॉइल ख़राब भी हो सकता है। देखिए मैंने खोल लिया है। फ़ैन का बियरिंग बहुत ही ख़राब हो चुका है, देखा जा रहा है। देखिए बियरिंग का हालत बहुत ही ख़राब है, बियरिंग टूट चुका है। इसमें ग्रीस सूख जाने की वजह से बियरिंग टूट चुका है। देखिए ग्रीस भी सूख चुका है पूरा। स्टेटर को निकालते हैं। देखिए स्टेटर के पीछे आप कुछ इस तरीके से कुछ चीज़ से ठोकर मारने से स्टेटर बाहर निकल जाएगा। देखिए बाहर निकल गया। अभी बाहर निकल के देखते हैं। देखिए बाहर निकल गया। देखिए ये वाला ऊपर का बियरिंग सही है। इस बियरिंग का नंबर रहता है 6202। अभी साफ़ कर लेते हैं इस बियरिंग को। ये बियरिंग सही है, इसको चेंज करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगा आपको। देखिए मैंने साफ़ कर लिया कुछ इस तरीके से। अभी इसको भी साफ़ करके लेके आते हैं। इसको आप केरोसिन तेल से साफ़ कर सकते हैं। देखिए साफ़ कर लिया मैंने। अभी देखिए बियरिंग को खोल लेते हैं। देखिए कुछ इस तरीके से टूल मार्केट में मिलता है, बहुत ही कम में 60-70 रुपये में मिल जाता है। इस तरीके से कुछ निकाल लेते हैं। देखिए बियरिंग बाहर निकल गया। देखिए बियरिंग की हालत बहुत ख़राब है, बियरिंग टूट गया। ये तो अभी नहीं चलेगा, बियरिंग चेंज करना पड़ेगा हमें। देखिए साफ़ कर लेते हैं इस जगह पे थोड़ा सा। देखिए नया बियरिंग मैंने मार्केट से ख़रीद के लेके आया है। इस बियरिंग का नंबर है 6201। ज़्यादातर पंखों के नीचे में इसी नंबर का बियरिंग रहता है। देखिए बियरिंग को भी कुछ इस तरीके से लगा लेना है इसमें। उससे पहले आपको ग्रीस ले लेना है और ग्रीस को कुछ इस तरीके से इसमें थोड़ा सा ग्रीस लगा लेना है इसमें। इससे आसानी होगी, बियरिंग जल्दी से अंदर चल जाएगा। देखिए अभी बियरिंग ले लिया है। बियरिंग को इसके ऊपर रख के एक लकड़ी ले लिया है, लकड़ी से ठोकना है आपको। इसमें डायरेक्ट हथौड़ा या कुछ से नहीं ठोकना है, इससे बियरिंग ख़राब हो जाएगा। लकड़ी से ही ठोकना है आपको। देखिए बियरिंग बैठ गया अंदर अच्छी तरीके से। देखिए अभी इस पत्ती को बिठा लेते हैं इसमें। पत्ती को धीरे धीरे ठोक के कुछ इस तरीके से बिठा लीजिएगा आप। पत्ती अगर ठीक से नहीं बैठेगा तो पंखा जाम जाम घूमेगा, इसमें स्टेटर अटक जाएगा। देखिए पत्ती को बिठा लिया है कुछ इस तरीके से। अभी स्टेटर को लेते हैं। स्टेटर की इस जगह पे थोड़ा ग्रीस लगा लीजिएगा, थोड़ा ज़्यादा मत लगेगा नहीं तो स्लिप कर जाएगा। थोड़ा सा ग्रीस लगा लीजिए। स्प्रिंग को लगा लीजिए इसमें। अभी उसमें लगा लेते हैं। देखिए कुछ इस तरीके से लगा लेना है आपको। देखिए बैठ गया। अभी आपको ऊपर का बॉडी ले लेना है। कुछ बॉडी को इस तरीके से ऊपर से लगा लेना है। अभी लगा लेने के बाद आपको 3 स्क्रू को फिर से टाइट कर लेना है और एक एक तरफ के स्क्रू को धीरे धीरे टाइट करना है। ऐसा नहीं है कि पूरा एक तरफ का स्क्रू पूरा टाइट कर दिया उसके बाद दूसरा तरफ का टाइट कर। घुमा घुमा के थोड़ा थोड़ा करके हर एक साइड के स्क्रू को धीरे धीरे टाइट करना है। इससे फ़ैन में जाम होने का प्रॉब्लम नहीं आएगा। देखिए मैंने टाइट कर लिया। देखिए पूरा, देखिए टाइट कर लिया है पूरा। देखिए पूरा फ्रीली घूम रहा है अभी आर्मेचर। देखिए कैपेसिटर का कनेक्शन कर लिया है। कैपेसिटर का कनेक्शन आपको नहीं आता है तो मेरे चैनल में वीडियो है, आप देख लीजिए जाके। देखिए कैपेसिटर पर लगानी है। अभी लाइन दे के देखते हैं इसमें कैसे घूमता है नहीं घूमता है। सीरीज़ लाइन में दिया है मैंने। देखिए पंखा घूम रहा है, कोई आवाज़ नहीं है, सिंपल स्मूथ घूम रहा है एकदम। वीडियो को अच्छा लगा तो आप लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। इसी तरीके की वीडियो को देखने के लिए मेरे साथ जुड़े रहिए। थैंक यू।